उत्कर्ष, वेलकम एंड थैंक्स फॉर योर टाइम। थैंक यू सो मच सर फॉर हैविंग मी हियर। इट्स प्लेजर। ओके उत्कर्ष, आई मस्ट कॉन्ग्रेचुलेट यू फॉर योर सिलेक्शन इन अ वेरी वेरी प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटी RWTH एंड वेरी प्रेस्टिजियस कोर्स सस्टेनेबिलिटी मैनेजमेंट। सो कॉन्ग्रेस फॉर दैट। थैंक यू सो मच सर। ओके सो उत्कर्ष, यू आर अ मैकेनिकल इंजीनियर एंड यू हैव कपल ऑफ इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, जॉब एक्सपीरियंस विद यू। एंड उत्कर्ष, RWTH along with Technical University Munich, NUS, NTU, these are some universities which induct students, Indian students, through GATE also, through GRE also. And many students have heard the name of these universities and they aspire to be in these universities. Now, Utkarsh, you are coming here with some industrial experience and you can be role model or example for all those professionals who have a couple of years of job experience with them and then they want to pursue higher education. We already know that in India, pursuing higher education, there is a kind of trend that, okay, immediately after graduation, you do it. But after a couple of years of job experience, there is an inertia in professionals, though they want to do it, but they can't do it because of that inertia. आपका जो पूरे का पूरा स्टोरी होगा, जो पूरे का पूरा आपसे इंटरेक्शन है, वो उसी डायरेक्शन में हम लेके जाएंगे, दैट व्हाट आर द अपॉर्चुनिटीज। एंड जस्ट बिफोर वी स्टार्टेड इंटरेक्टिंग, you were telling me how promising this sustainability management as a course is nowadays. So we will be knowing in detail about this. But first, I would like to know about you, Utkarsh. Which part of India you are from? आपने कौन से कॉलेज से ग्रेजुएशन किया है? और उसके बाद की आपकी किस तरह की जर्नी रही? क्या आपने एग्जाम्स वगैरह लिखे? गेट वगैरह का जो ट्रेंड है इंडिया में वो आपने लिखा? या आपने किस तरह से आगे अपना अपना जो आपका आगे था प्रोफेशनल कैसे प्रोसीड किया? सो ओवर टू यू उत्कर्ष। थैंक यू सो मच सर। सो अगेन एज आई स्टार्टेड ऑफ बाई सेइंग बिफोर दिस मीटिंग ऑल्सो दैट योर पीडिया हैज़ बीन अ वेरी इंस्ट्रूमेंटल पार्ट इन माई जर्नी एंड थैंक यू सो मच फॉर ऑल द कोऑपरेशंस। नाउ कमिंग बैक टू मी, बेसिकली आई बिलोंग टू वाराणसी। आई डिड कम्प्लीटेड माई ग्रेजुएशन इन 2017 फ्रॉम KIT इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। इट इज़ आई थिंक नंबर वन कॉलेज इन AKTU University, and after that word, basically I had been working in field of academia and operations and business for like past 6.5 years. And then I wanted to make a switch, but I knew that in India, like suppose there are two things: whether I can go for a master's in like particular gate by going through gate, where the courses were more technical. Was not something which was igniting that fire in me to pursue that. And even if you go for the management part, like we are, this is a very conservational thing that you have a general management or you have a particular like MBA in finance or something like that. So that was also, I felt that it is going to restrict me to a place where, but I wanted to pursue master's in a particular course where I can use my technical knowledge as well and I can contribute in the management part. So with that vision, I kind of started searching for the opportunities and I landed in this particular program, which is master's in science in sustainability management, right? And it is basically something which is very promising because if you go by the particular portal on the Aachen University, you will see that it is a kind of a program which is a kind amalgam of technical subjects as well as the management subjects. And the curriculum over there is very defining because you are going to deal with the data of the basic like organizations, real like you will be facing, or you are going to be kind of like I would say, give you a basic idea, sir. Like in the particular curriculum, there is a one thing which actually struck to me, and that was that they have a particular analytical lab thing in which they will be using the data from the organizations or the company, and they will basically like the students over there are going to give the company or the particular organization say the I would say particular idea that how they can go for the sustainability management. And at that point of time I felt that if I will be having something related to the industrial oriented work, then for me it will be more easier to kind of transition to a good job over there. So that was the particular mindset which I had. And yeah. Okay, so Utkarsh, now I have a couple of questions to ask you, very straight questions, Utkarsh.
And these questions are largely, you know, from the side, from the student side, and they will be very helpful for them also. My first point to you is like about this university, RWTH. Please tell students who are listening to us about this university. Kahan pe hai university aur kaisi hai university? And then about sustainability management course is university ka. All right, sir. So RWTH Aachen University is one of the largest, not one of the, actually it is the largest university in the Germany. Its QS ranking is 106 as of now. And in the times like now, the ranking is 90, right? So that is the part. And in the mechanical stream, basically, it is almost in top 10 or something in worldwide. So that is the first thing. Now it is basically in western part of the Germany. Basically, it touches the boundary with Netherlands as well as the Belgium. So that is the part. And now, if you want to ask me further, sir, I will answer. Okay, so I was asking you related to this, as you said, RWTH is for among the top 10 for mechanical engineers. But I would like to ask you about sustainability management course, though you have All told right. in the introduction part also. Yeah. But Utkarsh, just before interaction, you were telling me that kitna jada yeah. iska scope aane wala hai. Right, sir. So yeah. students ko nahi pata that what is sustainability management, ye hota kya hai. So Got bade it, sir. simple term mein agar aap bachchon ko bata dein, okay, sir. and ye hai kya course. Okay. सो सर एक्चुअली ऑनेस्टली स्पीकिंग मुझे भी नहीं उसके बारे में इतना पता था जब तक कि मैंने आर डब्ल्यू टी एच आखन यूनिवर्सिटी का जो वेबिनार सेशंस होते हैं वो नहीं अटेंड किया था. तो व्हाट आई डिड सर दैट आई अटेंडेड द वेबिनार ओवर देयर. आई वाज एबल टू इंटरेक्ट विद द प्रोग्राम हेड ओवर देयर एंड ही बेसिकली गेव अ वेरी गुड लाइक इनसाइट लाइक कि कैसा यहाँ पे पर्टिकुलरली अभी क्या ऐसा कि इफ़ यू सी पर्टिकुलरली हम ऑप्टिमाइजेशन पे काम बहुत करते हैं राइट. एंड कहीं ना कहीं आप अगर देखेंगे कि एक बहुत अच्छा आइडिया है बट उसका एग्जीक्यूशन बेहतर नहीं है तो वो आपकी प्रोफिटेबिलिटी नहीं देता है. और सही है, अभी जो सही है. है कि आप देखते हैं कि सस्टेनेबिलिटी का बेसिक का पर्पज ही ये है कि वी आर गोइंग फॉर द मिनिमलिस्टिक थिंग येट प्रॉफिटेबिलिटी की ओर हम जाना चाहते हैं. तो उसके थ्रू मुझे एक बहुत बेसिक सा आइडिया मिला एंड देन व्हाट आई डिड एंड आई विल इवन रिकमेंड द स्टूडेंट कि अगर आप कोई भी कोर्स लेना चाहते हो और आपको लगता है कि पर्टिकुलर इसका क्या यू नो करियर का स्कोप हो सकता है सो बहुत बेसिक सी चीज़ है जो मैंने कि आप भी कर सकते हो कि आप लिंक्डइन पे जाओ तो आप देखो कि उस पर्टिकुलर जैसे कोर्स का है उसके बाद क्या क्या आपके पास ऑप्शन है. जैसे मान लो आप प्रोडक्ट मैनेजर बन सकते हो या समथिंग लाइक दैट राइट. आप सस्टेनेबिलिटी मैनेजर बन सकते हो. तो आपको अगर जिस जैसे जर्मनी जाना है सो इफ यू सर्च लाइक सस्टेनेबिलिटी मैनेजर राइट और वहां पे आप देखो कि जॉब सर्च में देखते हो कि कितने जॉब हैं वहां पे अवेलेबल. फॉर मी इफ आई से मैंने सर देखा कि पास्ट वीक में जैसे मैंने आपको इंट्रैक्शन से पहले बताया था देर वर 3,000 प्लस जॉब ओपनिंग इन द पास्ट वन वीक ओनली. सो यू कैन इमेजिन कि देयर इज सो अबंडेंट ऑफ अपॉर्चुनिटी ओवर देयर. तो अगर आप थोड़ा सा अच्छे से उस चीज को पढ़ोगे और डेफिनेटली ऐसा ये मैंने सुना है कि बहुत उनका रिस्ट्रिक्ट और स्ट्रिक्ट बेसिकली करिकुलम होता है एंड यू हैव टू फॉलो इट थरली. सो वो आप अच्छे से करते हो सो देर विल बी अ वेरी गुड अपॉर्चुनिटी फॉर यू टू काइंड ऑफ ट्रांजिशन टू द जॉब. एंड इवन नॉट दैट सर बेसिकली व्हेन आई वाज अटेंडिंग द वेबिनार इवन द प्रोग्राम हेड ओवर देयर वाज सेइंग कि यहाँ पे आप पीएचडी के लिए भी आप जा सकते हो. इट्स नॉट लाइक कि हाँ आपको जॉब ओरिएंटेड ही जाना है. इट इज ऑल्सो कि आप पीएचडी ओरिएंटेड भी अपना काम कर सकते हो. Okay, Utkarsh, this course is for 2 years or 1 year? So it is one and half year, right? So yeah, so Three basically, semesters. three semesters. So we see that in Germany, some courses are for 3 semesters, some are for 4 semesters, Yes, sir. And this is entirely in English, right? Yeah, it is English program only. And ये है कि आप वहाँ जाते हो तो obviously they will teach you German और वो free of cost होता है. And basically there is no requirement, language requirement over there for the German. ये भी एक बच्चों का क्वेश्चन होता है दैट सर फॉर गोइंग फॉर हायर एजुकेशन टू जर्मनी डू वी नीड टू नो जर्मन. आई टेल देम दैट नो बट यस वंस यू गो देयर इट इज ऑलवेज हेल्पफुल फॉर यू टू अडेप्ट. एंड अगर आपने सोचा है कि मेरे को जॉब करना है वहां पे तो आपको सीखनी चाहिए. राइट सर. आपने उत्कर्ष जॉब्स का बताया कि बहुत अच्छी मार्केट है, 3,000 जॉब्स इसी वीक में निकल रही हैं. लेकिन मेरे को थोड़ा सा इसका कंसेप्ट बिल्ड करवाओ कि ये कहाँ पे होती हैं जॉब्स, कहाँ लगती हैं, इंडस्ट्री में लगती हैं, किस तरह की जॉब्स होती हैं ये, मतलब कौन सी इसमें ओके लगती हैं. सर.
सो मैं बहुत बेसिक सी चीज़ बताऊंगा सर. अभी लाइक लिंक्डइन पे आई एम फॉलोइंग वन ऑफ द सस्टेनेबिलिटी हेड इन गूगल. सो यू कैन इमेजिन कि हर इस इंडस्ट्री में ही एक्चुअली ये जॉब है. एंड बेसिकली आई थिंक जैसे आप देखेंगे कि एक डेटा साइंस का एक वेव आया, राइट, और आज हर जगह, तो वही चीज़ इसके साथ भी होने वाला है विद इन कपल ऑफ ईयर्स. अच्छा, अब मेरे को ये बताइए उत्कर्ष, आपने इंडस्ट्रीज में जॉब किया, पहले तो थोड़ा सा ब्रीफ के आपका प्रोफाइल, आपने किस प्रोफाइल में जॉब किया, वाज इट मैचिंग विद सस्टेनेबिलिटी जी सर. मैनेजमेंट, सो टेल हाँ अस अबाउट ठीक. दैट कि कैसे लिंक था वो। हाँ ओके सर. तो सर जैसे क्या होता है कि मैं थोड़ा सा इसको लंबा लूंगा, बट हाँ मैं जी हाँ आपको जी बताता हूँ हाँ श्योर ताकि जो इस... कोर्स है बेसिकली. उत्कर्ष, कैन यू प्लीज स्टार्ट फ्रॉम अगेन फ्रॉम योर प्रोफाइल, बिकॉज ओके देर वाज सम डिसरप्शन। ओके यस। ठीक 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 सर. ओके सर. सो बेसिकली शैल आई स्टार्ट? या यू स्टार्ट हियर प्लीज। ओके सर. सो बेसिकली सर आई वाज सेइंग कि जैसे कोई भी, मैं थोड़ा सा इसको लंबा लूंगा, तो ये मैं हाँ बताना चाह रहा हूँ कि अगर इफ यू वांट टू परस्यू मास्टर्स, सो यू शुड बी थरो विद द आइडिया दैट व्हाई और विच कोर्स यू वांट टू परस्यू. लाइक अगर आपको लग रहा है कि मैं मैकेनिकल से हूँ तो मैं मैकेनिकल का ही कोर्स लूंगा, ऑटोमोबाइल ही लूंगा, तो देखो वहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको रश मिलेगा, ठीक है. सो यू हैव टू बी स्मार्ट इनफ टू अंडरस्टैंड कि आप आगे अपने करियर किस में देखना चाहते हो, राइट. एंड फर्स्टली जैसे अगर मैं स्पेसिफिक टू जर्मनी बात करता हूँ सर, तो यू नो दैट डैट वेबसाइट इज देयर. सो वहाँ से आपको हर प्रोग्राम के बारे में क्या उसकी प्री रिक्विजिट है वो पता चल जाती है, उस कोर्स से आपको क्या मिलता है क्या नहीं होता है. तो फर्स्टली होलिस्टिकली गो थ्रू दैट, ठीक है. टाइम आप लगाओ, 1 हफ्ते 2 हफ्ते जो भी लगाना है आप लगाओ, पता कर लो. एक आई हैव मेड अ एक्सेल शीट इन विच आई हैव सेलेक्टेड 150 कोर्सेज, ठीक है सर. सो इन दैट आई हैड ऑल द डेडलाइंस, पर्टिकुलर कोर्स की क्या रिक्वायरमेंट है, एंड विद दैट मैचिंग आई न्यू कि अच्छा इनमें से मेरे को अभी क्या कहते हैं फिल्टर आउट करना है. नाउ कमिंग टू द पार्ट की व्हाई आई चूज दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम. तो व्हेन आई वाज इन माय अंडरग्रेड, सो आई डिड अंडरग्रेड थीसिस. इट वॉज पर्टिकुलरली रिलेटेड टू द प्रोसेस ऑप्टिमाइजेशन इन अंबिका स्टील्स. सो आई न्यू कि अच्छा मेरा जो प्रोजेक्ट है थर्ड ईयर का, सॉरी फोर्थ ईयर का, वो है प्रोसेस ऑप्टिमाइजेशन पे है. उसके बाद माई वर्क एक्स हैज बीन इन द एकेडमिया एज वेल एज आई वॉज इन्वॉल्व इन द B2B एंड B2C सेल्स. आफ्टर दैट वर्ड एज ऑफ नाउ आई एम सीनियर एकेडमिक स्पेशलिस्ट इन बायजूस, वेयर माई बेसिक वर्क इज पर्टिकुलरली टू गो थ्रू द ऑपरेशन पार्ट एंड द ट्रेनिंग पार्ट एंड हाउ टू बेसिकली स्ट्रीमलाइन द प्रोसेस. सो आई न्यू दैट इफ आई विल पुट ऑल दीज थिंग्स इन अ वेरी करेक्ट वे इन द SOP, दैट इज गोइंग टू स्ट्राइक फॉर देम बिकॉज दे आर एक्चुअली लुकिंग फॉर दिस पर्टिकुलर प्रोफाइल ओनली. सो दैट इज द रीजन आई थिंक आई हैव बीन ऑल्सो आई गॉट दिस अपॉर्चुनिटी. सो वॉट आई कैन सजेस्ट ओवर हियर, इट्स नॉट लाइक कि आपका इतने साल का वर्क एक्स होना चाहिए, ऐसा वैसा कुछ नहीं है. लाइक आपको इफ यू हैव से मोर देन 1 ईयर ऑफ वर्क एक्स, दैट इज ऑल्सो सफिशियंट, बट योर अलाइनमेंट शुड बी विद द कोर्स. कि अगर आप जो SOP लिख रहे हो तो दैट शुड बी प्रोग्राम ओरिएंटेड. अगर आप डाटा एनालिटिक्स का अगर लिख रहे हो तो आपको वो SOP में दिखना चाहिए कि हाँ ये डेटा एनालिटिक्स ही जाना चाहता है. और अगर आपको लग रहा है कि हाँ सस्टेनेबिलिटी मैनेजमेंट के लिए जाना है तो उसका SOP वैसे ही लगना चाहिए. एंड द CV पार्ट सर, आई वुड सजेस्ट कि जो भी अगर जर्मनी में जाना चाहता है, कहीं भी जाना चाहता है, लाइक आई हैव मेड माई CV फ्रॉम यूरोपास. सो दैट इज वेरी इफेक्टिव एंड वेरी वेरी गुड वे सर. एंड एक्चुअली वन मोर थिंग सर, लाइक माई सिस्टर इज एक्चुअली डूइंग पोस्ट डॉक ओवर देयर, एंड माई लाइक हर हस्बैंड इज ऑल्सो ओवर देयर, ही इज डूइंग PhD. सो वॉट हैपन्ड फॉर मी दैट कि दे गाइडेड मी वेरी ब्यूटिफुली, दैट दे सेड कि आपने CV में क्रिस्प पॉइंट लिखने हैं और ऑथेंट, ऐसा नहीं होना चाहिए कि पूरी कहानी लिखनी चाहिए क्योंकि नोबडी हैज दैट मच टाइम. सो बुलेट पॉइंट्स में अपना चीज लिखना है एंड दैट विल एंड इट शुड लुक इफेक्टिव. सो आई थिंक ऑल दीज थिंग्स डिड प्लेड गुड रोल in my selection, and I will also suggest everyone out there to follow this process only. वंडरफुल। अच्छा उत्कर्ष, अब ये बताइए दैट यू आर विद जॉब एक्सपीरियंस एंड यू कुड लिंक दीज थिंग्स विद योर जॉब एंड योर वर्क व्हाट यू हैव डन, थिंक ऑफ अ फ्रेशर जिसने कुछ नहीं किया, जॉब अब नहीं किया, हाउ ही कैन प्रिपेयर हिमसेल्फ मे बी थ्रू हिज बीटेक प्रोजेक्ट और थ्रू हिज इंटर्नशिप और थ्रू CV, हाउ ही कैन प्रिपेयर हिमसेल्फ फॉर सच कोर्सेज इन दिस टॉप यूनिवर्सिटीज। ओके. सो सर माय पर्सनल सजेशन इज दैट इफ यू वांट टू परस्यू मास्टर्स, एट
At least have a 1 year of experience for sure. Yes, in the US, they will not ask you for the work ex. But eventually, if you go over there with a 1 year of experience, then it is going to definitely help you for sure. Now, it is not like you have to have like 3 years or 4 years of work ex, but at least एक साल का तो करो, कैसा भी करो, राइट? हैव डोंट थिंक ऑफ द सैलरी पार्ट ऑफ समथिंग लाइक दैट. हैव अ पर्टिकुलर से एक्सपीरियंस बेसिकली, राइट? कि मैंने यहाँ से किया है, ट्राई टू लर्न द स्किल, एंड देन इफ यू आर प्लानिंग फॉर से द मास्टर्स, सो हैव अ पर्टिकुलर प्लान. कि अभी ये नहीं कि डेडलाइन आ गया तो यू आर ट्राइंग टू, चलो यहाँ पे भी भर देता हूँ, यहाँ पे भी भर देता हूँ. बेसिकली लर्न द स्किल्स ऑल्सो, स्किल सेट की, अच्छा ये मेरे को प्रोग्राम करना है, इसमें क्या क्या स्किल सेट है. तो इफ यू लाइक फ्रॉम माई साइड आई कैन ओनली टेल कि आप जाओ उस प्रोग्राम में जो लिंक्डइन के थ्रू या कोई भी जाते हो आप, देखो कि उसके जो स्टूडेंट है उन्होंने क्या क्या कोर्स किया हुआ है, राइट? एंड वो क्या सर्टिफिकेशन लिए हुए हैं. सो ट्राई टू गेट दैट, एंड आप एक एक 1.5 साल अपना इसमें लगाओ और फिर जाओ, क्योंकि इवेंचुअली इन लाइक इन जर्मनी बहुत रेयर केसेस ऐसे हैं जहाँ पे वो वर्क एक्स नहीं मांग रहे, तो दे आर एटलीस्ट आस्किंग फॉर मिनिमम 1 ईयर ऑफ वर्क एक्स. तो ये चीज है, मैं जर्मनी के लिए स्पेशली बोल सकता हूँ, बाकी यूएस के लिए वर्क एक्स नहीं मांगते हैं वो. बट आई वुड सजेस्ट की हैव अ वर्क एक्स एटलीस्ट ऑफ 1 or 2 years. मैंने जितने भी लिंक्डइन या समथिंग के थ्रू देखा है, जितने लोगों को भी, आई हैव रेयरली सीन कि कोई तुरंत गया है वहां पे, कि फ्रेशर गया है और तो कोई वर्क एक्स. उत्कर्ष, नाउ कमिंग बैक टू अगेन योर सिलेक्शन इन RWTH. जर्मनी वन ऑफ द यू नो फेवरेट डेस्टिनेशन फॉर इंडियन स्टूडेंट्स, लेकिन अभी क्या हुआ है कि कुछ फीस का लेके, कि जो पब्लिक में पहले फीस नहीं लगती थी वो लगना स्टार्ट हुई है. तो इससे किस तरीके से स्टूडेंट्स को सोचना चाहिए फॉर स्टडीज इन जर्मनी? दैट शुड डिमोटिवेट देम, और इट्स अ नॉट एट सिंपल ऑल सर, इस नॉट या एट ऑल सर. सी, अगर आप फॉर एग्जाम्पल आप अगर लाइक यूएस जाना चाहते हो, तो आपका आप भी जानते हो कि वहाँ पे 70 to 80 lakhs आपका लग जाएगा. सो इट्स अ वेरी बिग चंक. नाउ कमिंग बैक टू द जर्मनी पार्ट, अभी आपका चाहे RWTH आखिर यूनिवर्सिटी हो या TUM हो, हर जगह आपका फीस लग रहा है. नाउ जो भी फीस स्ट्रक्चर आपका लग रहा है, दैट इज रीजनेबल. सो यू हैव टू फर्स्टली थिंक कि ये मैं इन्वेस्टमेंट मतलब एक अपने करियर के ओरिएंटेड कर रहा हूँ, तो ये कोई ऐसा नहीं है कि बहुत वो मैं कर रहा हूँ. और लाइक इन RWTH आखिर यूनिवर्सिटी, दे हैव गिवन मी अपॉर्चुनिटी टू गिव 3 लाइक इंस्टॉलमेंट फी ना. तो उसमें आपको क्या होगा कि अचानक से आप पे बर्डन नहीं आएगा, फर्स्ट थिंग, राइट? एंड देर सो मेनी प्लेसेस, लाइक आप क्या कहते हैं बेसिकली अपना फाइनेंशियल के लिए आपको अगर जैसे अरेंजमेंट कर सकते हो आप. एंड आई हैव गॉन थ्रू लॉट ऑफ पर्टिकुलर लाइक यूट्यूब पे बहुत सारे बच्चे वहाँ पे अपना वीडियोज डालते रहते हैं, तो आई हैव सीन दे आर मोस्टली डूइंग पार्ट टाइम जॉब्स एंड ऑल. सो वहाँ पे एक जनरल आइडिया जो मुझे लगा कि लाइक आपका मंथली एक्सपेंस विथ द डॉर्मेट्री एज वेल एज द फूडिंग एवरीथिंग इन्वॉल्व करके 600 यूरोज आता है. एंड आप कोई छोटा मोटा जॉब करते हो, तो आप 1,000 यूरो तक एटलीस्ट मैक्सिमम बना सकते हो. तो 400 का सेविंग हो गया आपका. तो ऐसे ऐसे आप करके अच्छा खासा सेविंग करके चल सकते हो. तो इन हाइंडसाइट आई वुड से कि आप जो भी पैसे लगा रहे हो, शायद 1 साल मतलब जैसे आपका कंप्लीट होगा मास्टर्स, 1 साल के बाद आप वो ऑलरेडी रिकवर कर चुके रहोगे. सो यू मीन टू से दैट वंस यू गो देयर फॉर MS, ड्यूरिंग MS आल्सो यू कैन अर्न अप 2,000 यूरो, इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? यस, बिकॉज आई हैव सीन लॉट ऑफ स्टूडेंट्स आउट देयर, दे से दैट दे हैव लाइक पर्टिकुलर 20 आवर्स वर्क परमिट फॉर अ वीक, राइट? सो उसमें दे आर डूइंग रैंडम जॉब्स, ठीक है? कोई वेयर हाउस में कोई लग गया, कोई लॉजिस्टिक में लग गया, कोई इवन क्या कहते हैं सर, सबसे बड़ी चीज तो ये कि वहाँ पे दे आर लाइक पर्टिकुलरली फेवरिंग द पीपल हु आर विलिंग टू डू लेबर. तो जो इवन बहुत सारे बच्चे वहाँ पे जो डिलीवरी का काम करते हैं, इवन लड़कियाँ, राइट? सो सो दैट यू कैन सी द सेफ्टी पार्ट ऑल्सो, कि वहाँ पे लड़कियां भी डिलीवरी कर रहे हैं और उनको लाइक 1,000 यूरो तक वो पा रहे हैं. आप 1,000 भी नहीं पाते हो, 900 भी पाते हो, विच इज एनफ. सो यस, एज यू सेड 600 यूरो अगर खर्चा है और आपको 900 भी मिल रहा है तो आप सेव ही कर रहे हो उसमें. यस सर, सो उत्कर्ष, नाउ माय नेक्स्ट क्वेश्चन वेरी स्ट्रेट. कितना पैसा जेब में चाहिए सो दैट यू कैन थिंक ऑफ परसुइंग योर मास्टर्स इन यू नो RWTH? तो कितना पैसा पहले ही खर्चा आ जाएगा, कौन कौन से एग्जाम्स आपने लिखे हैं, और कितना पैसा आपको जेब में चाहिए, उसके बारे में थोड़ा सा बताएं आप. गॉट इट. ओके सर, सो बेसिकली इफ यू टॉक अबाउट द फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पार्ट, सो दे आर आस्किंग फॉर 10,000 यूरो, विच रफली ट्रांसलेट इन टू 8 to 9 lakhs, राइट? एंड ऐसे आपका 3 इंस्टॉलमेंट का है, राइट? और
इफ आई एम नॉट रॉन्ग देन TUM में आपका वही 4 सेमेस्टर का होता है, तो उनका हर सेमेस्टर का 10-10,000, मतलब वो 40,000 यूरो हो गया, और यहाँ आकेन में आपका 3 सेमेस्टर का होता तो 30,000 यूरो हो गया. सो रफली इफ आई से 30,000 यूरो, मतलब इट इज अप्रोक्सली 27 लाख, एंड वहाँ पे आपका लाइक 36 और समथिंग लाख TUM का रहता ये फीस है। है. या ये फीस है. और रहने का पर मंथ आपने बताया 600 यूरो लगेगा, हाँ यस सर. और उसमें आपको एक, रहना खाना सब हाँ हो जाएगा। हाँ और आपको एक ब्लॉक अमाउंट आप रखे रहते हो, बट क्या कहते हैं वो, जैसे मैंने देखा या पता किया तो वो आपको इतना रिक्वायरमेंट होता नहीं, आप अपना खुद कर सकते हो, लाइक मतलब ये अच्छा, सब वर्क करके. एंड विच एग्जाम्स यू नीड टू क्वालिफाई, यस सर. सो लाइक सर डिफरेंट जीआरई? को, हाँ डिफरेंट कोर्सेज होते हैं, इसके लिए डिफरेंट रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है. तो आप कुछ देखोगे एकदम टेक्निकल ओरिएंटेड है, तो उसमें दे आर इवन आस्किंग फॉर गेट, लाइक गेट है, अगर इंडियन स्टूडेंट की मैं बात करूँ तो वो आपके लिए बेनिफिशियल है. कहीं कहीं जीआरई है, कंपलसरी है, बट फॉर माय कोर्स इट वाज नॉट कंपलसरी. एंड व्हाट हैपेंड दैट इन द जीआरई आई गॉट इन क्वांट 165, व्हिच वाज वेरी गुड, बट द इन द वर्बल पार्ट दैट वाज नॉट वेरी गुड. तो मेरे को लगा कि मैं इसको लगा तो सकता हूँ, बट क्या होगा कि मेरा प्रोफाइल उतना अच्छा नहीं लगेगा. सो आई टुक लाइक गैम्बल, तो मैंने नहीं उसको अटैच किया, एंड लाइक फॉर मी इट वर्कड आउट. सो आई वुड से कि अगर देर आर सो मेनी कोर्सेज आउट देयर, ओनली आस्किंग फॉर द लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी नॉट द जीआरई, बट जर्मनी के लिए आप प्लान करो तो जीआरई दे लो, दैट्स माय सजेशन. सो यू सेड जीआरई इज ऑप्शनल बट आपको दे लेना चाहिए, एंड व्हाट अबाउट आईएलटीएस एंड टोईफल उत्कर्ष, दैट इज आल्सो रिक्वायर्ड? ओके यस सर. लाइक ऑब्वियसली यू रिक्वायर इन सम यूनिवर्सिटीज, दे इवन आस्क यू द मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, जो आप जैसे बीटेक किया है तो आपका अगर मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन इंग्लिश है तो वो भी सफिशियंट है. जैसे इन आकेन यूनिवर्सिटी जो मैं कोर्स कर रहा था, उसमें उन लोग ने तो बोला कि अभी उस टाइम मेरा आया नहीं, देर या ओके उत्कर्ष, आई थिंक देर वाज सम डिसरप्शन, आई वाज आस्किंग अबाउट आईएलटीएस उत्कर्ष, या इज सर. आईएलटीएस मैंडेटरी देयर इन ओके जर्मनी? सो लाइक इन वेरी फ्यू कोर्सेस दे आर नॉट आस्किंग फॉर द लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी, बट इन मोस्ट ऑफ द केसेस दे आर आस्किंग फॉर, सो यू कैन गो फॉर आइदर टॉफल और फॉर द पर्टिकुलर आइल्स. ओके एंड नाउ कमिंग टू उत्कर्ष अबाउट लोन पार्ट, suppose somebody is not having this much money, his parents cannot support and all, and he's got admission in RWTH, so can he get the loan from the bank, and what is the procedure if you know about that? Sorry sir, I haven't like followed that path bit, because like I'm able to pay that too much as of now with my saving and with the family support also, so I haven't got that particular knowledge regarding that as of now. Okay, but do people go, any idea about that? No. Sir, obviously there are so many people out there, I have a rough idea that they like give you a particular student loan with an interest rate of I think 10 or 12%, so that is the situation. Okay, Utkarsh, now my next question to you is, why you chose Germany and why not some another destination, and what is so good about German? Okay, so sir, first thing is my sister is doing a postdoc over there, and particularly her husband also like is doing PhD over there. So that was the main thing that over there, when I realized that the work-life balance is really nice. And secondly, you can also see in the US also there are certain uncertainty out there. So that was also a part which kind of led me to choose this. And apart from that, sir, the particular course fee also, I felt that in Germany, the kind of money which I'm going to spend is not going to feel very heavy on my chest. So it's better to go over there rather than going in US where I have to invest like 80 or something like. So that's the reason. Okay, now coming to again your course which you are going, sustainability management, Utkarsh. So is it interdisciplinary, and can you tell Interdisciplinary. us like what So, yeah, typical sir. branches people are going there?
Okay, so it is interdisciplinary. If you'll allow me, I will give you a very basic idea of the curriculum. So the curriculum involves sustainability technology, and it also involves about innovation. It also talks about sustainability business practices, data and information management, and it has an analytical lab, which is basically for this only the purpose. Like you will be handling the data, original data of the organizations or the industries, and you are going to help them to basically, you know, smoothen their process or optimize their process, as well as you have the particular, you know, basically. So it is a kind of like you have to, you can have idea, whatever I can say, is that you can use the information of business analytics also, data science also, and for the logistic part also, you can also go for the, there's a course, sustainable production. So like it has variety of the particular courses, sir. So I would say that in every single, like whatever I had the vision from the particular webinar which I attended, that I can step into any particular organization of any particular sector. Wonderful. So that means it is interdisciplinary and all the students for different branches, they can join it. Now, Utkarsh, please suggest us the timeline and schedule how it goes. Like if a student is planning to go to RWTH for master's, when he should start and what document he should have with him and how it should proceed. All right, sir. So very first thing I would suggest that plan early as possible. I was not that good on that part. So what I did that I felt that I had all the mark sheet, so that is sufficient. But then I realized, okay, I have to also have the official transcript. So what I will suggest that have your official transcript with you. Have like, people say that firstly go for the GRE and TOEFL and then go for the SOP and every single thing. But I will say just do the reverse thing. Have the SOP first, have the LOR first, have the basic college selection first, right? When you're very much sure, and what will happen in that process, you will, in deep down inside, you will desire that, okay, I want to get into this college. And that motivation will give you enough of the motivation that you will prepare for GRE accordingly. And sometimes what happens is generally the students say, "Acha, I don't time, no time for the GRE preparation. So maybe I will not go over there." But eventually, maybe that program do not require GRE. So what happens that if you have gone through the particular, you know, college shortlisting, the particular your the transcript, SOP and LOR, then you can basically go for GRE and TOEFL. And one more thing, sir, for the Germany, like for the recent time, they are even asking for APS certificate. So initially, it used to take like more time, 3 to 4 months. Now they are taking 1 month time to get the APS certificate. ये क्या होता है, एपीएस सर्टिफिकेट क्या होता है उत्कर्ष? ओके, सो एपीएस सर्टिफिकेट सर ऐसा होता है कि जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं तो वो आप जर्मन एम्बेसी में के थ्रू भेजते हो, वहाँ पे ये वैलिडेट होता है कि आपके डॉक्यूमेंट सही है कि नहीं है, तो फिर आपका जो वीज़ा प्रोसेस है वो बहुत स्मूथन हो जाता है, क्योंकि ऑलरेडी आपको एक वेरिफिकेशन हो गया है. तो आपका जब वीज़ा के लिए जा रहे हो तो आपके लिए ये है कि उनको आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स को इतना वो करने की ज़रूरत नहीं है, बैकग्राउंड चेक करने की ज़रूरत नहीं, वो ऑलरेडी एपीएस ने सर्टिफाइड कर दिया है. अच्छा उत्कर्ष, ऐसे बहुत से स्टूडेंट्स हैं यू ऑलरेडी नो जिन्होंने गेट लिखा होता है, गेट क्वालिफाई भी होता है उनका, और फिर वो इंडस्ट्री में जॉब करने चले जाते हैं क्योंकि पीएसयू शायद उनको नहीं मिलता, उनको लगता है पीएसयू जाना है, और फिर जॉब कर रहे होते हैं लेकिन गेट स्कोर उनके पास होता है। तो क्या उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास गेट भी है और वो जॉब कर रहे हैं, मेरे को बताइए कि कौन सा स्टूडेंट जो आपको सुन रहा हो, और ऐसे बहुत से बच्चे सुन रहे होंगे आपको जो इंडस्ट्री में अभी जॉब कर रहे होंगे जैसे आप कर रहे थे, राइट तो राइट कैसे पता लगेगा उनको कि हाँ मैं इस आरडब्ल्यूटीएच में जा सकता हूँ कि नहीं? या तो सर, सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि व्हाट यू वांट टू डू. तो आपको अगर ये है क्लियर कि लाइक यू वांट टू गो अब्रॉड, ठीक है, फॉर द मास्टर्स, तो आप फिर वहाँ से देखो कि जैसे यूएस के लिए मुझे कैसे अपना कॉलेज शॉर्टलिस्टिंग करना है. वही प्रोसेस ही आई थिंक कि सबसे अच्छा है कि आप कोर्सेज देखो, आपको लगता है कि हाँ ये कोर्स है जो कि मैं आगे शायद करूँगा, इसका स्कोप क्या है, वहाँ से आप जज करो. और बात यह है कि अगर आप जैसे गेट का करते हो, आई हैव ऑल्सो गिवेन गेट एग्जामिनेशन, एंड मेरे को जैसे उसमें VNIT नागपुर मिल गया था फॉर द थर्मल ब्रांच. बट आई
डोंट वॉन्ट टू डीमीन एनी थिंग, बट लाइक आई फेल्ट कि मैं एटलीस्ट मास्टर्स एटलीस्ट पीएचडी सॉरी आईआईटी से करना चाहता था. एंड इट इज ओनली माई पर्सनल ओपिनियन, ऐसा कुछ नहीं है. अगर कोई मास्टर्स एनआईटी से भी करता है तो भी अपना करियर अच्छा बना सकता है. बट मेरे को ये था कि फॉर द मास्टर्स आई वॉन्टेड टू हैव अ पर्टिकुलर टैग ऑफ अ प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटी, जो कि अच्छा खासा उसकी रैंकिंग हो. सो दैट द रीज़न कि मैं ये कहूँगा कि अगर आपको लगता है कि आपका गेट का स्कोर फॉर एग्जांपल आपको आईआईटी दिल्ली या समथिंग नहीं दे रहा है, तो बाहर का ऑप्शन देख सकते हो. गुड. अच्छा उत्कर्ष, आपने ये पहले भी बता दिया कि इस कोर्स को करने का जॉब्स की कमी नहीं है, बट स्टिल आई वुड लाइक टू आस्क यू, क्योंकि स्टूडेंट्स के पास एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है कि चलो इन्वेस्ट हम कर भी दें, घर वालों से ले लें, लोन ले लें, इन्वेस्ट कर दें, शैल वी गेट रिटर्न ऑन अवर इन्वेस्टमेंट, एंड आरओआई जो है वो मिलना चाहिए. तो इस कोर्स का आरओआई अगर आप कुछ उसके ऊपर ओके बता सर. पाए. सो सर एक्चुअली वन ऑफ माई कॉलेज सीनियर ओनली शी इज डूइंग द सेम कोर्स इन अच्छा. टीयू म्यूनिख, एंड शी सेड दैट एज ऑफ नाउ लाइक द लाइक पर्टिकुलर देर इज अ वेरी गुड स्कोप ओवर देयर. एंड बेसिकली अगर आरओआई की बात करूँ तो शी वॉज सेइंग दैट शी इज हैविंग लाइक 60K यूरो सैलरी. सो आई थिंक वो काफ़ी सही होगा कि फॉर द पीपल हु गोइंग ओवर देयर. सो आरओआई आप उसके हिसाब से अपना कैलकुलेट कर सकते हो. वंडरफुल. अच्छा अब मैं आपसे थोड़ा सा जानना चाहूंगा, अगर आपको इसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन है. टेक्निकल यूनिवर्सिटीज के नाम हमने सुना है, जैसे टेक्निकल यूनिवर्सिटी म्यूनिक है, वैसे टीयूज हैं, टेक्निकल राइट सर. यूनिवर्सिटीज हैं, या या ये क्या हैं, कौन सी यूनिवर्सिटीज हैं? जैसे इंडिया में आईआईटी सिस्टम है, राइट राइट एनआईटी सर. सिस्टम है, तो व्हाट इज टीयू? ओके सर. सो बेसिकली सर मुझे एक बेसिक सा आइडिया ये है कि जर्मनी में बहुत सारे पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ हैं. कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनका क्यूएस रैंकिंग बहुत अच्छा है, राइट, और कुछ का उतना अच्छा नहीं. जैसे फॉर एग्जांपल वन ऑफ माय ओनली क्लासमेट ही हैज़ डन अ पर्टिकुलर मास्टर्स फ्रॉम ऑफेनबर्ग यूनिवर्सिटी, जो कि एक पब्लिक यूनिवर्सिटी है. बट माय सिस्टर हु इज देयर फॉर 1 ईयर, उनको उस यूनिवर्सिटी के बारे में पता नहीं था. बट एज ऑफ नाउ ही इज लाइक इन टेस्ला. तो यू कैन सी दैट देर सो मेनी पब्लिक यूनिवर्सिटीज आउट देयर, और जितना मैंने पता किया एवरी यूनिवर्सिटी ओवर देयर इज नाइस. क्यूएस रैंकिंग कम ज़्यादा हो सकती है, बट दैट इज द नॉलेज आई एम हैविंग. बहुत मैं डिटेलिंग नहीं जानता. अच्छा अब उत्कर्ष, अगर कोई स्टूडेंट जैसे गेट लिख चुके हैं और अब चाहते हैं कि आरडब्ल्यूटीएच वगैरह ज्वाइन करना है, तो कब निकलता है फॉर्म्स, कब निकलता है, ओके इसका टाइमलाइंस क्या ओके होता है? सो सर बेसिकली जैसे आप देखते हैं कि मैं दोनों का ही आंसर दूंगा सर, यूएस का भी और इसका भी. तो यूएस का जैसे अगर विंटर इनटेक की बात करते हैं आप, तो उनका मोस्टली जो आपका एप्लीकेशन स्टार्ट होता है 1 दिसंबर को या तो शुरू हो जाता है या तो 15 दिसंबर को. और यहाँ जो है पर्टिकुलर आपका जर्मनी में भी सेम होता है कि अगर आप पर्टिकुलरली अर्ली एडमिट चाहते हैं तो वहाँ पे भी आपका दिसंबर के एंड से शुरू हो जाता है. एंड उसके बाद ये प्रोसेस जो है जर्मनी में हर कॉलेज का अलग अलग है. जैसे अगर आप आकेन यूनिवर्सिटी की बात करते हैं तो 1 मार्च में इनका फर्स्ट राउंड सेकेंड राउंड कंप्लीट हो गया, राइट सर. बट अगर आप टीयू म्यूनिक की बात करते हैं तो वहाँ पे वो प्रोसेस ही शुरू होता है 1 अप्रैल से. सो 1 अप्रैल से शुरू होता है. तो वहाँ पे उनको क्या है कि एपीए सर्टिफिकेट ये सब चीज़ पहले से चाहिए होता है. जो कि आकेन यूनिवर्सिटी में ऐसा था कि वो ये था कि आप मतलब इनरोलमेंट के टाइम आप एपीए सर्टिफिकेट दे दोगे तो भी चलेगा. सो आई वुड सजेस्ट कि अगर आप पर्टिकुलरली प्लान कर ही रहे हो लाइक अभी अगर है और आप अगले साल करना चाहते हो तो अभी से सब कुछ प्लानिंग कर लो. क्योंकि अगर आप फॉर एग्जाम्पल अपना एप्लीकेशन दिसंबर तक में के लिए रेडी हो, ठीक है सर, तो आप अच्छा खासा अपना चांसेस देख सकते हो वहाँ पे सिलेक्शन का. तो आपने ये बताया कि वहां पे हर यूनिवर्सिटी का अपना अलग है, अनलाइक इंडिया. जैसे इंडिया में समर्स में मार्च से लेके जुलाई के यस बीच में सर. मेजोरिटी यूनिवर्सिटीज विल कम आउट एंड एडमिशन होता है, या लेकिन ऐसा हुआ नहीं है. टेक्निकल यूनिवर्सिटी अभी अप्रैल से स्टार्ट होगा, लेकिन हाँ आपका वो प्रोसेस जो दिसंबर से स्टार्ट होता है, हाँ जनवरी से स्टार्ट होता है, तो मेरे को लगता है जर्मनी में थ्रू आउट द ईयर स्टूडेंट्स का कोई ना कोई ऑप्शन आती रहती है. सर. समर्स इनटेक होता है, विंटर इनटेक होता है. पर समर इनटेक में प्रॉब्लम क्या है कि बहुत कम इनटेक होता है. मतलब अच्छा बहुत कम कॉलेजेस ही आपको समर इनटेक देते हैं, मोस्टली नहीं अच्छा देते हैं. पर जैसे यूएस में एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है कि आपका उनका है फिक्स, ऑलमोस्ट हर का 15 दिसंबर से शुरू होता है और फर्स्ट राउंड उनका 15 जनवरी तक खत्म होता है. बट यहाँ पे ऐसा वो सिस्टमेटिक वे नहीं है, हर कॉलेज का अपना अपना अप्रोच है. ठीक है. अब उत्कर्ष मैं आपसे लास्ट क्वेश्चन पूछूंगा, स्मार्ट स्ट्रेटजीज अगर कुछ स्टूडेंट्स को आप बता सकें कि स्मार्ट स्ट्रेटजीज क्या फॉलो कर सकते हैं ड्यूरिंग एप्लीकेशन अब्रॉड.
ओके सर, सो द फर्स्ट थिंग जो मैंने बताया कि फर्स्टली आप देखो कि आप क्या कोर्स परस्यू करना चाहते हो, और उसको मैनिफेस्ट करने का सबसे तरीका यही है कि आप अपना टाइम इन्वेस्ट करो डैट वेबसाइट पे जाके, उस कोर्स के बारे में पता करो, उसके बारे में जब आप जब इन्वॉल्व हो जाते हो उस प्रोसेस में, तो खुद ही आपके अंदर वो आता है कि हाँ मुझे अब इसके हिसाब से SOP लिखना है, और आप बेसिकली अपना एक एक्सेल शीट बना लो जहाँ पे आपने कॉलेजेस का नाम लिखा है, उनके कोर्सेज लिखे, आपने डेडलाइन लिखा है, ठीक है, उसमें रिक्वायरमेंट क्या है, किसी में GRE है या नहीं है वो भी आप मेंशन करो। उसके बाद आप पर्टिकुलरली अपना SOP बनाओ, LOR बना लो, अपने डॉक्यूमेंट्स जो है जैसे आपके ट्रांसक्रिप्ट है वो ले लो, APA सर्टिफिकेट ले लो, ये सब ले लेते हो आप, और इसी प्रोसेस में आप क्या कहते हैं अपना GRE और TOEFL जैसा आपके कोर्स की रिक्वायरमेंट है वैसा दे दो, और फिर अप्लाई वंडरफुल. कर दो। सो दैट वाज वंडरफुल उत्कर्ष, आपने इत लिमिटेड टाइम के अंदर इतनी ज्यादा इन्फॉर्मेशन दी है, एंड आई एम वेरी श्योर स्टूडेंट्स हु विल बी लुकिंग फॉर सच अपॉर्चुनिटीज उनको बहुत बेनिफिट होगा. एंड इफ इन केस दे हैव एनी क्वेरीज एंड ऑल, ऑब्वियसली विल कनेक्ट देम टू यू एंड यस मे सर, बी यू कैन प्रोवाइड देम द फॉर फर्दर मोर इन्फॉर्मेशन. नो अगेन आई थैंक यू उत्कर्ष एंड विश यू ऑल द वेरी बेस्ट फॉर योर करियर अहेड इन सस्टेनेबिलिटी मैनेजमेंट. थैंक यू सो मच सर, इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू सर। थैंक यू.